अगर आप हड्डियों के बुखार की वजह से परेशान हैं, जिसे टाइफाइड भी कहते हैं, तो इसके लिए आप बहुत आसानी से एक ये छोटा सा नुस्खा ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए आपने क्या करना है, आपको अपने किचन से 4 लौंग लेनी है। इसके 2 कप आप पानी का इस्तेमाल करेंगे। 4 लौंग को 2 कप पानी के साथ अच्छे से उबाल लीजिएगा और उसके बाद जब ये पानी 1 कप रह जाए, छान करके रात को सोने से पहले आपने इसका इस्तेमाल करना है। चाहे तो थोड़ी मात्रा में गुनगुना होने पर इसमें शहद भी मिला सकते हैं। लगातार 1 हफ्ते तक आप लीजिए, आपको काफ़ी लाभ मिलेंगे। और अगर आप 2 हफ्ते तक ले लेते हैं तो पुराने से पुराना हड्डियों का बुखार, टाइफाइड की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सभी के साथ शेयर करें।